सुंदर वर्णन आया है। इस पुस्तक के विच जो काव्य राही सतगुरु जी की महिमा कवि जी ने लिखी है, आओ आप सारे श्रवण करते हाँ। त्याय पहला 1433 की माघ सुदी 15 दुखियों के कल्याण हित प्रगटे श्री रविदास हरसो ही रा छाड़ के करह आन की आस ते नर दोजिक जाहेंगे सतपाखे रविदास प्रेम पंथ की पालकी रविदास बैठे हो आए साचे स्वामी मिलन को आनंद कहो न जाए बहुत जन्म बिछड़े थे माधो ए जन्म तुम्हारे लेखे कह रविदास आस लग जीवो चिर वो दर्शन देखे बा पिपल दास गुरु सरगुण दास हरी दास गुरु जोए सोहम जी रखिया करे बिघन लागे कोए तन तन सब गुरु गरीब दास बंदो ने सुबह शाम चरण कमल को दंडवत कोट कोट प्रणाम चरण कमल को दंडवत कोट कोट प्रणाम। उपासना सोहंग ओम स्वरूप है मेहरा दा भंडार सृजनहार जहान दा ज्योति दा विस्थार जोत जो है संसार विच रंगा दी आधार जिसनों सजदा कर रही जल्दी हर एक तार बिचरे उसके गिरद ही वक्त का घोड़ सवार उसका गायन कर रही बीना दी हर तार आदि जुगादों कर रही सबना ते उपकार इस मतव हित उसने कले सन अवतार हर युग विच वादा गया मन विच विचार अर्श अधूरे देवते पूर्ण इक ओंकार तिन लोकां नूं सिरजिया जिसने छिण विचकार ताइयों तां सब आखदे उस नूं सिरजनहार जपके नाम अनंत दा ब्रह्म पूजक संसार मुड़ तो करदा आ रिहा पव सागर नूं पार सोहंग दातां बख्शियां बन के वरदा तार उग रही हर आत्मा मन वजामा तार रात नूं बदलोटी दिसे किरणा दे उस पार मोती चुगदी घुम रही ज्यों हंसां दी डार मेरे अगे ज्ञान दी देवो चोग खिलार मेरी झोली पा दियो शब्दां दे भंडार बुद्ध दृष्टि दा करो मेरे विसंचार बख्शो मैनू ज्ञान दे अखर इस प्रकार निरपय होए के कह सका सतगुर दे उपकार गाथा पूरन लिख सका नूर दी पहली बार कर दे अर्शो उपासना होके अंतर ध्यान उसकी जिसने बख्शी है कविता दा वरदान उसकी जिसने बख्शी है कविता दा वरदान। सृष्टि सिरजना चौंकुंडा विच बेच चुकिया सी तुंदू कार सगाह ना कोई सूर जेड़ा डके नेरे दा प्रवाह ना आसमान की जिसदी कुख चो चंद पवे रुशना ना तारा मंडल दी लोचो उगमे पाकसुआ ना धरती जिस उपर बगण अमृत दे दरिया कणका दे अलड़ अंगा नू दिंदे जो नशिया ना पर्वत ना हुसन अनूठा कीले दिल जेड़ा ना गूड़ी शां वाले जंगल ना तपदे सहरा ना ही चील ना निर्मल दर्पण ना रमणीक फजा फुलां दे चुम्मन लै लै के ना ही महकीवा ना सिपी ने धारण कीता गुणकारी कतरा ना प्रकृति कुंड हटा के वड कौतक रचिया ना ही शेर ना रमते कुंचर ना ही नाग बला ना ही शेष ना वासे कोई नागमणि वाला ना ही मिर्क कथूरी वाला तल विच बहक रहा
ना कोई रंग बिरंगा पंछी किधरे चहक रहा, ना ही नर ते ना ही नारी ना आदम हवा, एक दूजे दा रूप निहारण टीके प्यार नशा। नूर गुफा विच अंतर ध्यान सी नूर असीम अथाह, उस प्रकाश की ज्योत अनुपम नूर दा नूर गवाह। अपना पालक अपना खालक अपना ही करता, अपनी होंद अमृत रस नू आपे मान रहा। ना संगी ना साथी कोई बस कलम कला, परिया होया नाल बरा सी पर उसदा पला। पलशन विच ब्रह्मांड रचाया ते अंबर नीला, तरत पताल आकाश नू बख्शी खूब विलखणता। अपनी अद्भुत जो चो मानव नू कीता पैदा, अपने रूप स्वरूप दे दित्ती उस विच अंसर ला। अपने वर्गी सोजी बख्शी अमृत नाल नुहा, कुर ब्रह्मंड उना मानव दी चोली दिता पा। रचना नू अविनाशी अपना दिता भेद बता, फिर अपने तीकण परतन दा दस दिता रास्ता। ना कोई नीवा ना कोई उच्चा ना छोटा वड्डा, हर एक बंदे अंदर बसती मेरी पाक सुआ। मानवता ही धर्म है तेरा मजहब मानवता, हर एक प्राणी ताई दिता ओना ने समझा। दुखियां दी बद सेवा करनी बड़ा धर्म तेरा, पर उपकारां दा फल देना मेरा धर्म रहा। पहला सुची किरत करी फिर नाम जपी मेरा, ब्रह्म नू पड़चोलन वाला तद जस गाऊ तेरा। जिन संहार विनासी जग विच कर्म तेरा गहना, अत्याचार ते शोषण नू तू मूल नहीं सहना। माया दे आकर्षण कोलो तू बच के रहना, खुशबू युक्त फजा विच बसना झूठ नहीं कहना। जग दी यगशाला विच पाई बचड़ के हिस्सा, कर्मा दी आहुति पाके वापस जामी आ। सतयुग सतयुग दे महके बेड़े नू महका ने महकाया, कंजक बुदलोटी ने किरके अमृत जल बरसाया। सूर चंद नू सागर छला सुचा अर्ग चढ़ाया, निर्शल पौना ने संतां दा सबनू पाठ पढ़ाया। प्रकृति ने संख वजा के ओम दा नाद सुनाया, हर एक व्यक्ति नू सोजी सी क्यों ओ थरत ते आया। सारे दिल तो एक दूजे दा मिलके हथ बटाउंदे, जिहड़ी औकड़ रस्ता कटदी उस ते काबू पाउंदे। खुले डुले जुच्छे वाले सागर नदियां नहाउंदे, अपने खालक दे गुण गाउंदे सब दी खैर मनाउंदे। चंगे किरती दासा मिलके दिल तो आदर करदे, ताज अनुपम मणियां वाला उसदे सिर ते धर दे। कुछ सदियां तक याद रहा जो कादर ने फरमाया, सच्ची किरत नू सारे समझण बड़मुला सरमाया। मादक सोमर सांदा रसिया बाद च सब कुछ भुलिया, इस कारण जितां हारां दा मारू झखड़ झुलिया। शक्तिशाली लोका मिलके काली जीत चलाई, दास प्रथा दा जग रचा के दुष्ट आहुति पाई। कित्यां ते आधारित दीपक चौमुखिया बनवाया, उस विच रब्बी प्रवचना नू तेल दी थां ते पाया। हाकम ढाणी बलबल वीरां मिलके तेल वधाया, सिरजी साजस ने निर्बल बल निठके तेल कटाया। जिस गज का पुर नूर घरां विच कोर हनेरा छाया, नीमा कह के रब्बी जोत दे मथे दाग लगाया।
ਗਿਆਨ ਤੇ ਧਿਆਨ ਤੋਂ ਵਰਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹਟਾਇਆ। ਜੋਰਾਵਰ ਨੇ ਕਮਜ਼ੋਰਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਦਾਸ ਬਣਾਇਆ। ਇਸ ਪ੍ਰਣਾਲੀ ਨੇ ਜਾਵਰ ਦੇ ਬਿਸਰ ਦੰਦ ਉਗਾਏ। ਕੁਝ ਅਵਤਾਰਾਂ ਨੇ ਜਿਸ ਅੱਗੇ ਆਪਣੇ ਸੀਸ ਝੁਕਾਏ। ਕੁਝ ਅਵਤਾਰਾਂ ਨੇ ਜਿਸ ਅੱਗੇ ਆਪਣੇ ਸੀਸ ਝੁਕਾਏ। ਤ੍ਰੇਤਾ ਯੁਗ, ਤ੍ਰੇਤੇ ਯੁਗ ਵਿੱਚ ਆਦਰਸ਼ੀ ਨੇ ਗਿਆਨ ਦਾ ਦੀਪ ਜਗਾਇਆ। ਉੱਚੇ ਸੁੱਚੇ ਭਗਤੀ ਕਾਰਨ ਉੱਤਮ ਰੁਤਬਾ ਪਾਇਆ। ਵਿਸ਼ਵ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਰਚਨਾ ਰਚ ਕੇ ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਨਿਭਾਇਆ। ਜਿਹੜਾ ਕਮਲ ਕਵਿਤਾ ਸਦਕਾ ਆਦਿ ਕਵੀ ਅਖਵਾਇਆ। ਪਾਕ ਪਵਿੱਤਰ ਸੀਤਾ ਦਾ ਜਦ ਰਾਮ ਨੇ ਸਤ ਅਜਮਾਇਆ। ਅਗਨੀ ਆਪਣਾ ਤੇਜ ਘਟਾ ਕੇ ਸਭ ਨੂੰ ਸਤ ਸਮਝਾਇਆ। ਮਰਿਆਦਾ ਪੁਰਸ਼ੋਤਮ ਨੂੰ ਪਰ ਤਰਸਰ ਤਰਨਾ ਆਇਆ। ਅਬਲਾ ਨੂੰ ਕੰਡਿਆਲੇ ਬਣਦੇ ਤੁਖਦੇ ਰਸਤੇ ਪਾਇਆ। ਕੁਦਰਤ ਉਸ ਨੂੰ ਆਦਰਸ਼ੀ ਦੀ ਕੁਟੀਆ ਵਿੱਚ ਲੈ ਆਈ। ਜਿਸ ਤੇ ਸਾਰੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਨੇ ਸੰਤੁਸ਼ਟੀ ਪ੍ਰਗਟਾਈ। ਦੋ ਰਤਨਾਂ ਨੇ ਸੀਤਾ ਕੁਖ ਨੂੰ ਜਾਸੀ ਭਾਗ ਲਗਾਇਆ। ਦੇਵਤਿਆਂ ਨੇ ਕੁਟੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਰਸੀ ਫੇਰਾ ਪਾਇਆ। ਤੇਜਸਵੀ ਨੇ ਲਵ ਤੇ ਕੁਛ ਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀ ਨਾਲ ਮਿਲਾਇਆ। ਅਸਤਰ ਸ਼ਸਤਰ ਬਖਸ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰਨ ਵੀਰ ਬਣਾਇਆ। ਲਵ ਤੇ ਕੁਛ ਨੇ ਰਾਮ ਦਾ ਛੱਡਿਆ ਕੂੜਾ ਸੀ ਅਟਕਾਇਆ। ਰਾਮ ਨੂੰ ਮਰਿਆਦਾ ਦਾ ਚੇਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਵਾਇਆ। ਆਦਰਸ਼ੀ ਦੇ ਸ਼ਕਤੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨੇ ਕੌਤਕ ਦਿਖਲਾਇਆ। ਰਾਮ ਦਾ ਮੁੜ ਸੀਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਸੀ ਅੰਤਮ ਮੇਲ ਕਰਾਇਆ। ਰਾਮ ਨੇ ਉਸ ਉਪਕਾਰ ਦਾ ਬਦਲਾ ਦੇਖੋ ਉਹ ਪਰਤਾਇਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੰਭੂਕ ਰਿਸ਼ੀ ਨੂੰ ਜਾਨੋ ਮਾਰ ਮੁਕਾਇਆ। ਕਿਉਂ ਜੋ ਉਹ ਸੀ ਆਦਰਸ਼ੀ ਦੀ ਨੀਵੀਂ ਕੁਲ ਵਿੱਚ ਜਾਇਆ। ਸਬਰੀ ਦੇ ਬੇਰਾਂ ਨੂੰ ਖਾ ਕੇ ਰਾਮ ਨੇ ਪਾਪ ਕਮਾਇਆ। ਇਉਂ ਤ੍ਰੇਤੇ ਦੇ ਮੱਥੇ ਉੱਪਰ ਪੂਜਾ ਦਾਗ ਲਗਾਇਆ। ਮਰਿਆਦਾ ਪੁਰਸ਼ੋਤਮ ਦਾ ਉਸ ਦਾਗ ਨੇ ਤੇਜ ਘਟਾਇਆ। ਮਰਿਆਦਾ ਪੁਰਸ਼ੋਤਮ ਦਾ ਉਸ ਦਾਗ ਨੇ ਤੇਜ ਘਟਾਇਆ। ਦੁਆਪਰ ਯੁਗ, ਦੁਆਪਰ ਯੁਗ ਵਿੱਚ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਮਹਾਨ ਨੇ ਆ ਕੇ ਸੰਖ ਵਜਾਇਆ। ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਉਤਕ੍ਰਿਸ਼ਟ ਅਲੌਕਿਕ ਗੀਤਾ ਗਿਆਨ ਸੁਣਾਇਆ। ਭੀਸ਼ਮ ਨੇ ਇਸ ਯੁਗ ਦੇ ਮੱਥੇ ਕੇਸਰ ਟਿੱਕਾ ਲਾਇਆ। ਪਰ ਕਪਟੀ ਗੁਣਵਾਨ ਦਰੋਣ ਨੇ ਇਸ ਨੂੰ ਗਹਿਣ ਲਗਾਇਆ। ਏਕਲਵਯ ਨੇ ਆਦਿ ਸ਼ਸਤਰ ਤੀਰ ਕਮਾਨ ਉਠਾਇਆ। ਮਾਹਰ ਤੀਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਬਣਨ ਲਈ ਪਾਸ਼ ਦਰੋਣ ਦੇ ਆਇਆ। ਗਿਆਨ ਦੇ ਬਦਲੇ ਉਸਦੀ ਕੁਲ ਦਾ ਗਿਆਨ ਦਰੋਣ ਕਰਾਇਆ। ਕਰਨ ਤੋਂ ਵੀ ਹੈ ਨੀਵੀਂ ਕੁਲ ਦਾ ਆਖੋ ਨੂੰ ਠੁਕਰਾਇਆ। ਫਿਰ ਤੂੰ ਬਾਣ ਧੁਨ ਚੁੱਕਣ ਦਾ ਸਾਹਸ ਕਿਉਂ ਜੁਟਾਇਆ। ਆਦਿ ਯੁਗਾਂ ਤੋਂ ਛਤਰੀ ਕੁਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਰਮਾਇਆ। ਪਰ ਸਿਰੜੀ ਬਲਸ਼ਾਲੀ ਬਾਲਕ ਜਿੱਤੋਂ ਬਾਜ ਨਾ ਆਇਆ। ਜਾ ਕੇ ਨਾਮ ਪਿਤਾ ਦਾ ਉਸਨੇ ਪਹਿਲਾ ਬਾਣ ਚਲਾਇਆ। ਜੰਗਲ ਚੋਂ ਇੱਕ ਸ਼ਾਹੀ ਕੁੱਤਾ ਜਿਸ ਦਾ ਮੁੜ ਕੇ ਆਇਆ। ਉਸਦੀ ਹਾਲਤ ਦੇਖ ਕੇ ਯੋਧਾ ਅਰਜਨ ਸੀ ਘਬਰਾਇਆ। ਤੀਰਾਂ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਸਦੀ ਜੀਭ ਸਿਬਿੰਨੀ ਹੋਈ। ਤੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਚੰਦਨ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੋਈ। ਕੁੱਤੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਦਭੁਤ ਯੋਧੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚਾਇਆ। ਅਰਜੁਨ ਦਾ ਰਥ ਜਿਸ ਡਕਣਾ ਸੀ ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾਇਆ। ਪੁੱਛਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਇੱਕ ਹੀ ਹਾਲ ਬਣਾਇਆ। ਕੌਣ ਗੁਰੂ ਹੈ ਤੇਰਾ ਜਿਸਨੇ ਤੈਨੂੰ ਕਸਬ ਸਿਖਾਇਆ।
जद मेरे अभ्यास इसने रोड़ा सी अटकाया, बनन हेता जीव में इसकी इको तीर चलाया। शस्त्र सिखिया देन लई है जिसका उच्चा डेरा, लोक द्रोण जिनू कहिंदे सन धर्म गुरु कै मेरा। आखे द्रोण गुरु दक्षिणा दा अज है वेला आया, वीर ने तद अंगूठा अपना उसकी भेट चढ़ाया। अर्जन नू दिता ब्राह्मण ने अपना वचन पवाया, यूं कपटी ने अर्जन नू सी श्रेष्ठ श्रेष्ठ बनाया। द्वापर युग नू रुखसत कीता कृष्ण ने संख वजाके, श्याम दे रंग तो काला कल युग चढ़िया दुध विच नाके। श्याम दे रंग तो काला कल युग चढ़िया दुध विच नाके। कल युग सिरजनहार ने नाद वजाके जिसनू आप रचाया, दुध मधानी नू ना चले ऐसा कलयुग आया। अंधविश्वासा ने कर दिती चुन्नी लीरां लीरां, ज्यों भीष्म नू बिन दिता सी कुंती पुत दे तीरां। धर्म दे पहरेदारा ऐसा धर्म विधान बनाया, जिसने करता नू मंदर दे अंदर मन बठाया। रब दे नाते अपना सिक्का वे संसार चलाया, रब विच रवता रहण ना दित्ती ऐसा जग रचाया। लोक विचारे भेखां दे विच फस चुके सन ईकण, मंदर दी परकरमा अंदर रब फसिया सी जीकण। अपने मतलब खातर वड्डे करदे सनमनवानी, ये ना सोचन इस दे विच है देश दी कितनी गानी। मापे शुक्र मनाउंदे हन ज्यों तीनू डोली पाके, क्यों खुश हुंदे सन ओ देश नूं गैर दी झोली पाके। उच्चे वर्ग दा बन चुकिया सी शोषण वड्डा अस्तर, जिस दे अगे हर चुके सन वड्डे वड्डे शस्त्र। निक्के लोकां दा हुंदा सी शोषण चार चुफेरे, इस्त्रियां दे शोषण संखी हो जांदे सन फेरे। छोटा वर्ग बली दा बकरा बाका सुरले बनिया, शक्तिशाली भीम नहीं सी एक भी माने जनिया। सरगी वेले पशुआं वांगू लै जांदे सन हक्के, भुखे प्यासे मेहनत करदे मर जांदे सन अके। द्वापर वेजों पूजा पाठ दी हुंदी सी सरदारी, त्यों कलयुग विच नाम प्रभु दा धन दौलत है पारी। त्यों कलयुग विच नाम प्रभु दा धन दौलत है पारी। गौतम बुद्ध राजकुमार सिद्धार्थ काले कलयुग दे विच आए, सारे पीड़ित वर्ग उन्होंने घुटके सीने लाए। देवत्यां दी भाषा दा हुण इत्थे कम ना कोई, देश दी बहुती जनता पासों जिहड़ी नाबर होई। लोकां दी भाषा हुंदी है बड़मुल्ला सरमाया, लोकां दी भाषा विच रब नूं लोकां पास पहुंचाया। चिर तों तिरस्कारी बोली दा उन्हां मन वधाया, मां बोली है धी कुदरत दी लोकां नूं समझाया। संग दे बूहे सब लई खोले परना उका डोले, इको जुत है बसदी सब विच इंज तथागत बोले। जेड़ी संकीर्णता ने सी वर्णा नूं अपनाया, बोधी सूरज नूं सी उसने कोजा ग्रहण लगाया। किते मौजू लोकां उपर करड़े पहरे लाए, वरदाना दे नाल उन्हां ने अपने भाग जगाए।
शिष्टाचार भुला बैठे सन ज्ञान दे नित्र वाले नूरी अवतारां दे मन भी हो चुके सन काले नूरी अवतारां दे मन भी हो चुके सन काले समय दी अवस्था धर्म दी शाम विच बस दे लोकी रब दे नेड़े रिंदे धर्म ही सोमा सभ्यता दा कह दानश्वर ए कहिंदे पर भारत नू धर्मां ने सी स्वर्ग तो नरक बनाया मुठी पर लोकां विच वसदी सी उस प्रभ दी माया उन्हां दी गल नू सुणदी सी रब दी को मलकाया बड़ी गिनती नू विपरा ने रब तो दूर पजाया वर्जित कर दिता सी ईकण रब्बी घर दा साया ताइयो नरको गूड़ा नेरा धरती ते सी छाया किते मूजब उना पहला जेड़े वन कड़े सन नीमे नू कायल करने ले उस विच दंद बड़े सन फिर भी उचियां अपने हित विच होर विधान बनाए रब दे घर विच रब दी थां ते ओ कानून सजाए एक नू हुक्म सी वंज करे ते अपना फर्ज निभावे एक दा कम सी सीस तली ते तरके देश बचावे निज कल्याण दी खातर ब्राह्मण माला फेरी जावे तिन्ना दी सेवा विच चौथा अपनी उम्र बितावे वहमां भरमां विच ग्रसे सन इत्थे कुल नर नारी कूड़ ते पेखां दी कायम सी थां थां ते सरदारी आपो तापी दी गंगा विच सब लौंदे सन तारी लालच देवन बल खुलदी सी उच्चे कर दी बारी गरजां लीरो लीर सिकीती इज्जत दी फुलकारी अवला दी रखिया खातर ना आउंदे कृष्ण मुरारी लुट सुट ते शोषण दी सी थां थां पहरेदारी जुल्म जबर ने मानवता नू मारी सट करारी भ्रिष्टाचार च डुब चुके सन कुल हाकम सरकारी काणी बंड दिने करदे सन पेखी ते हंकारी शासक दी दस्तार दा शमला बनिया सी बिविचारी कट्टर धर्मी लोकां मिलके राजे दी मत मारी उची जात दे गर्भ च बंदे जो पगड़ी गुलनारी तिंगो जोरी रब तो मंगण सुची नाम कुमारी शोषित वर्ग दुआले ओना उची कंध उसारी नीमी तिरबल जान न देवन बदलोटी गुणकारी पूर अडंबर ओले छिप गई दोषी दीमकारी विद्याहीन मुनिखां दी तद आपे किस्मत हारी देवस ते बलहीन लुकाई दूर नगर तो रहिंदी अणक्यासे ते अनजाने ओ नित दिन दुखड़े सहिंदी काला अखर मैं बराबर उना रही कर दिता फिर सिरां उपर मर दिता प्यो दा देदा किता निर्धार सीमा तो बाहर पीड़ नहीं लै जानी लक्ष्मण रेखा अंदर रखनी अपनी राम कहानी दासां उपर ओम दी कृपा मेहर नहीं हो सकदी गंगा मां छेके लोकां दे पाप नहीं धो सकदी देव असी हां दैत तुसी हो याद सदा ए रखना साडी कहर जबाला कोलों जतन जुटा के बचना जेकर शहर च आओ तां फिर ला के आउणा कपड़े किरणित परशाम आना साडे जिस्मां तीकण अपड़े शिल्पी नू आदेश ओ सुंदर मंदर महल उसारे हर एक मंदर विच जड़ दे वे सूरज चंद सितारे बुत काड़ा पत्थर नू कड़ के सीता राम बनावे जां फिर पार्वती दी गाथा चैनी नाल जगावे जमना कंडे रास रचावे साडा कृष्ण कन्हैया सूरे दी टिक्की बन जावे उसदे रब दा पहिया अर्जन नूं दित्ता सी जेड़ा गीता ज्ञान जगावे
अपने शिल्प की शक्ति राही ऐसे चित्र बनावे, फिर मंदिर विच थाप के सब नू साडी भेट चढ़ावे। जीवन दे विच उस मंदिर वल मुड़ फेरा ना पावे, क्यों जो विष्णु राम ते शिव हन साडे बड़ वडेरे, उन्हां दी शक्ति रहिंदी है साडे चार चुफेरे। देवतियां दी उस्त पूजा ब्राह्मण कर सकदे हन, उन्हां अगे जोत जगा के ओयो तर सकदे हन। नाम उन्हां दा लै बैठे जे हीणे पुल पुलेखे, वड्डी कोर अवग्या दे फिर देने पैणगे लेखे। जीव उदी इस गलती कारण बढ़ दित्ती जावेगी, जा फिर जड़ तों तू के बाहर कढ़ दित्ती जावेगी। दूरों आउंदी ओम धुनी जे कन्ना दे विच पै गई, उस दे सुनने दी शक्ति नू समझो नाल ही लै गई। होर अनेकां बंधन लगे सन्मा सोमा उपर, हदों बद के जुल्म करे जालिम मजलूमा उपर। उन्हां ले इंसाफ दे बूहे बंद पए संसारे, अन्यां दे झखड़ विच जीवन कटदे सन दुखियारे। चौं पासे अंधकार सी छाया अन्ने जुग दे अंदर, नूरी किरना दान करे ना कोई भी पैगंबर। सत प्रकाश की माड़ी हालत देख विधाता रोया, सोचन लगा मेरे सिर जे बंदे नू की होया। 1300 सन जद ई सादा भारत दे विच चढ़िया, तरने हर एक शहर घरां दे मत्थे पाप सी मड़िया। बाहर तू हमलावर आए धर्म न अगे खड़िया, चंद सितारा ज्यों ज्यों चढ़िया जंजू कलमा पड़िया। हमलावर ने साड़ के मंदिर तरन सन लगाई, मूर्तियां नू तोड़ के उसने चोखी दौलत पाई। टुटे भज्जे मंदिर तक के रीतां ना शरमाइया, देव ऋषि ने गुजियां रमजां इंदर नू समझाइया। बनारस देवतियां ने गंगा कंडे सुंदर शहर बसाया, शिवजी ने त्रसूल दी नोक ते पावन धाम टिकाया। पारम परमेश्वर नू भी जिसने सी फरमाया, रब्बी अवतारा ने जिथे आके डेरा लाया। शहर बनारस दी सोभा सी दुनिया दे विच सारे, शाम सवेरे गूंजन जिथे शिवजी दे जयकारे। सोन सरोवर नहा के सूरज निस दिन जिथे चढ़दा, आदि युगा दो जिस शक्ति दे मानव मंत्र पढ़दा। जिस दी राखी खातर दर ते पैरों बैठा रहिंदा, पापी दुष्ट लुकाई नू पर ओना कुछ भी कहिंदा। एक नगर चो पावन गंगा सोमे बल नू परती, जिथे दियो लंगी हो गई पाक पवित्र धरती। वक्त हंडा के मैली हो गई सी जद उसकी काया, तेते जुग विच आदर्शी ने योग वशिष्ठ सुनाया। तिन लोकां दा करता जिसनू आप सुनन लई आया, जिस दी बण ने भंडारी नू सोहंग नाल मिलाया। उसे शहर नू कलजंग ने सी अपने गेड़ च फाया, धर्म दे पहरेदारां जिसनू स्वर्गों नरक बनाया। धर्म दे पहरेदारां जिसनू स्वर्गों नरक बनाया। गौतम बुद्ध ते सारनाथ 25 सदियां पहलां इत्थे आप तथागत आए, अपने धर्म सिद्धांत दे अद्भुत उत्तम सार सुनाए। पहले बोधी ने अज्ञान दी झोली सूरज पाया, अद्भुत अंजली नूरी ज्ञान दा सबनों ज्ञान कराया। वर्णा दे किरणित पे खातों काला कुंड हटाया, सारे मेरे संगी साथी गौतम ने फरमाया। चौं वर्णा तो होया मुक्त जो संग दी शरण च आया, हर इक रोगी विच मैं बसदा लोकां नू समझाया। तपदे थल ते प्रवचना दा अमृत मीं बरसाया, नूर पितामा बुद्ध ने सारी दुनिया नूर सुनाया।
अध्यात्म प्रकाश दे कुंचो सबनो नूर पियाया, समता रिश्मा बनदा सूरज सारनाथ अखवाया। बनारस कला दी शिखर, वक्त बड़ा बलवान है जेड़ा नित दिन रूप बदलदा, रात हनेरी दी कुख विचों नूर अनूप निकलदा। Oh, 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 oh